क्या आपके गले में बलगम जमा रहता है, सांस भारी लगती है या बात करते वक्त गला बार बार साफ करना पड़ता है? तो ये आज की वीडियो आपके लिए जिंदगी बदलने वाली हो सकती है, क्योंकि मैं आज आपको बताऊंगा एक ऐसा सादा घरेलू नुस्खा जो ना दवाई है और ना महंगा, आपके किचन में रखा हुआ नमक और पानी जो कि बलगम को जड़ से खत्म कर सकता है। लेकिन सही तरीका जानना बहुत ही जरूरी है, गलत तरीके से फायदे की बजाय नुकसान भी हो सकता है। सबसे पहले हम समझते हैं बलगम बनता क्यों है। जब गले, नाक या सीने में इन्फेक्शन या एलर्जी हो तो जिस्म खुद को बचाने के लिए चिपचिपा मादा, जिसे म्यूकस कहते हैं, पैदा करता है। ये म्यूकस सांस के रास्ते को महफूज रखता है, लेकिन जब यही म्यूकस ज्यादा बढ़ने लगे तो आपको सांस लेने, बोलने और हत्ता के नींद में भी रुकावट का सबब बनता है। तो ये सीने के झकड़न और खांसी में भी बदल सकता है। ये कुदरती जरासीम कश अमल है। ये गले के अंदर मौजूद वायरस, बैक्टीरिया और बलगम को नरम करके बाहर निकाल देता है। नमक पानी में मौजूद सोडियम क्लोराइड जिस्म के टिश्यू से इजाफी पानी खींचता है। इससे सूजन कम होती है और बलगम पतला हो जाता है। बस रोजाना सुबह और रात को सोने से पहले 1 से 2 मिनट के लिए गरारे करें और सिर्फ 2 दिन में ही फर्क महसूस करें। अब हम समझते हैं कि इस नमक वाले पानी को तैयार कैसे किया जाए। गलत तनासुब से नमक डालने से गले को नुकसान भी हो सकता है। आइए समझते हैं सही फार्मूला। नीम गर्म पानी 1 कप और 1/2 चम्मच नमक का लें। नमक को पानी में अच्छी तरह हल करें और घूंट पी पी कर गरारे करें, और गरारे तकरीबन 30 सेकंड तक करें ताकि गले के हर कोने में पानी पहुंच सके। आपको चाहिए कि ये अमल दिन में 2 मरतबा करें, सोने से पहले और जागने के बाद। आइए हम समझते हैं कुछ और मजीद घरेलू चीजें जो बलगम को खत्म करने में मददगार साबित हो सकती हैं। भाप लें, खास तौर पर नीम गर्म पानी की। अदरक, शहद और हल्दी वाला नीम गर्म दूध लें। ठंडी चीजें जैसा कि कोल्ड ड्रिंक्स और आइसक्रीम से परहेज करें। आपको चाहिए कि पानी ज्यादा पिएं ताकि जहरीले मादे जिस्म से बाहर जा सकें, क्योंकि इससे मदाफियाती निजाम मजबूत होता है। याद रहे कि बलगम एक बीमारी नहीं बल्कि ये एक इशारा है कि निजाम तनफीस पर दबाव है। अगर आप नमक वाले पानी के गरारे रोज करें तो न सिर्फ बलगम खत्म होगा बल्कि गले की जलन, खांसी और सांस की दुश्वारी भी खत्म हो जाएगी। और सबसे खास बात यह कि इलाज सबसे सस्ता और हर वक्त दस्तयाब रहता है। तो दोस्तों, अगर आज की ये मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें ताकि आप मजीद ऐसी इंफॉर्मेशनल वीडियो हासिल कर सकें। अल्लाह हाफिज, अपना ख्याल रखें।